Bande Guru Pada Dandam Bhakta Vinda Samanitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nitta Nanda Sauditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charano Dayam Gopiyano Samayuktam Vindavanam Bansha kalpataruvasya kipasindu bevacha Patitanam pavane bhavishnavibhyo namo nama Mukam karoti vachalam pangunglam haitigiram Yat kipatam hangvandi paramananda madhavam Vrindavi tulsidebhai piyavi keshvasaja Sna bhakti pade devi sattva vattvai namo nama Narayana namaskritta naram chayo narottama Devin saraswatim vyasam tato jayo mudire Sankirtane krishna katho padeshi Gauriya patrasya prakasane cha Sadanurakta guru bhakti yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Varunya Deyam Sada Paribhavagnam Avishchaduham Tethas Padam Siva Grinchinatam Saranyam Bhitatiham Panotopal Bhavadibhutam Bande Mahapurushate Charunaravindam Yat Pad Pallavanaka Chandamani Chatai Bhishvarajita kama pigapavadulshva darsha Purnanuragara sasagara saramurti Saradhikami kada kivankara Sri Krishna Chaitanya Prabhunithananda Siyadvaita gadadhara sivasadi gaura bhakta binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Ajanu Lambita Bhujo Kanuka Bodhato Sankirtanai Kapitaro Kamala Yataksha Vishambaro Dijavaro Jugadhar Mopalo Bande Yagat Priyakaru Karuna Bhataro Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namami Gange Tava Padukankajam Sura surair vandito diparupam Bhuktin cha muktin cha dadasinitam Bhavanurupena sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalabam Gauri nirantara vibhushi tabam bhagam Narayano priyamananga madapaharam Varahanasi purapati bhajavishanatham Vagisha jushva badane Lakshmir jasacha bhakshashi Jasya hasti hidaya sambhid Tvam nishinga maham bhaji Hare Krishna
Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Nayam Atma Prabhachanela Labhyo, Na Medhaya Na Bahuna Sutena, Jameva Vaisho Brinatutena Labhyo, Stasaishatma Bibrinati Tano Shama Nayam Atma Provachanena Labhyo, No Medhaya No Bahuna Sutena Jameva Vaisho Brinatutena Labhyo, Tasaishatma Bibrinati Tano Shama Gauriya Goshtipati Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupad Jagat Guru Ji ne bataye Satya Pravachan har aadmi sun nahi sakta, sunne ka himmat nahi. Gauriya Goshtipati Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupad Jagat Guru Ji ne bataye Satya Pravachan sunne ka sab koi ka himmat nahi hai. क्योंकि सत्य कथा ज्यादातर आदमियों को संतुष्ट नहीं कर सके क्योंकि वो लोग चाहता ही नहीं. सत्य कथा सत्य प्रवचन ज्यादातर आदमी ग्रहण नहीं कर सकते. ये चिरंतन सत्य, ये सत्ता सच्चा बात है. क्योंकि एब्सोल्यूट ट्रूथ और प्राकृत सत्य प्रवचन जो है वो आम आदमियों को श्रेय प्रेय देने वाला नहीं है. अप्राकृत और राज्यों का जो सत्य प्रवचन है अकैत्व सत्य प्रवचन, ये आम आदमी को प्रेय नहीं दे सकता क्योंकि ये श्रेय एब्सोल्यूट का रास्ता में चलाने वाले हैं. ये प्रवचन समाज का आदमी, प्रभुपाद जी कह रहे हैं कोई आदमी धर्मवीर होना चाहता है, कोई कर्मवीर होना चाहता है, बहुत सारे नाम जस प्रतिष्ठा का पीछे लगे हुए हैं. ये लोग कभी धर्मवीर कर्मवीर हैं, समाज संस्कारक, बहुत तरह तरह का विचार लेके अपना लाभ पूजा प्रतिष्ठा का व्यवस्था कर रहे हैं. जब भी ये टेम्पोररी है, प्राकृत जगत का कोई मेरे को सम्मान दे उसमें क्या आता जाता है, प्राकृत जगत का आदमी मेरे को असम्मान करे उसमें भी क्या आता है, हर्जा क्या है, क्योंकि ये तो एब्सोल्यूट नहीं है. इसलिए वास्तव सत्य लोग ग्रहण करने वाले बहुत मिनिमम है, मिनिमम क्वांटिटी, बहुत मिनिमम आदमी ये प्राकृत और अप्राकृत सत्य वचन को पकड़ पाते हैं. अगर पहले का संस्कार अच्छा है, कुसंस्कार नहीं है, तकदीर बहुत अच्छा है तो ये एब्सोल्यूट सत्य का प्रवचन सुनने के लिए इसका मन में थोड़ा इच्छा पैदा होता, नहीं तो बिल्कुल इच्छा नहीं पैदा होती ये सुनने का. तकदीर अगर अच्छा नहीं है, पहले का संस्कार अगर अच्छा नहीं है तो ये सुनने का इच्छा ही नहीं पैदा होता. दो चीज श्रेय और प्रेय, ये तमाम दुनिया को आश्रय करके चल रहा है. अपना तमाम प्रयास प्रचेष्टा का बाद जो चीज को प्राप्त करने के लिए आदमी दौड़ता है, धर्म अर्थ काम मुख्य, इसका बाहर कुछ नहीं, यही. और पितमा भिषो पितामह भीष्म जी ने कह दिए
जे आदमी अर्थों का दास है, आदमी अर्थों का दास है, अर्थ किसी का दास नहीं, अर्थ किसी का दासत्व नहीं करते, सब गुलामी करता है अर्थ का। हाँ, अर्थ गुलामी करता है एकमात्र भगवान और गुरु वैष्णव का, परम गुरु वैष्णव जो है, जिसका सामने धर्म अर्थ काम हाथ जोड़ के सेवा करने के लिए खड़ा रहता है। धर्मार्थ काम गतयो समयो प्रतीक्षा, कब मेरे को आज्ञा हो जाए, थोड़ा सेवा करने का अवसर मिले, इसी वास्ते हर वक्त हाथ जोड़ कर खड़ा। धर्मार्थ काम को तमाम दुनिया का वैभव सब कुछ परम वैष्णव गुरु वैष्णव भगवान का पीछे। और तमाम दुनिया में पितामह भीष्म जी ने कहे कि अर्थ किसी का दासत्व नहीं करते, तमाम दुनिया गुलामी कर रहा है अर्थ का, ये दुनिया चल रहा है कि अर्थ का पीछे। क्यों क्यों काम करे, क्यों मेहनत करे, क्यों करे, सबका पीछे धर्म अर्थ काम मोक्ष ये चार चीजें हर वक्त रहते हैं। प्रभुपाद कह रहे हैं कि सेव पेय दो चीजें जो है तमाम दुनिया को आश्रय करके चल रहे हैं। लेकिन बुद्धिमान व्यक्ति जो है, वास्तव बुद्धिमान व्यक्ति भगवान सज्जन जो है, ये दो तत्व, ये दोनों तत्वों का बीच में क्या फर्क है, ये समझने का हर वक्त कोशिश करते हैं। भाग्यवान सज्जन जो है, ये दो तत्व अवगत हो जाते हैं, श्रेय मुक्ति का कारण और ये जो प्रेय है ये बंधन का कारण बन जाता है। ये रूप विचार करके जो वास्तव बुद्धिमान है, वास्तव साधु है, वो बहुत सावधान हो जाता, बहुत सावधान। वो बात कहते थे, ये तमाम दुनिया का जो जितना सारे अनकंसियस अचेतन जीव हैं, ये लोगों का चेतना का उन्मेष के लिए गौड़ियामठ का एक एक व्यक्ति गैलन्स ऑफ ब्लड, बहुत गैलन खून खर्चा करने के लिए हर वक्त तैयार रहता है, लाइक फायर ब्रिगेड मैन, जल के खाक हो जाए फिर भी बचाना है, प्रतिज्ञा है। प्रभुपाद कहते थे गौड़ियामठ का एक एक काबिल, वास्तव जो गौड़ियामठ का शिष्य है, गौड़ियामठ का आश्रित जन है, वो तमाम दुनिया का जो चेतना का विकास के लिए मंगल का रास्ता ढूंढने के लिए एक अपना जीवन जिंदगी को सब दे देता है, बहुत गैलन्स ऑफ ब्लड देने के लिए तैयार बैठा है। परम सत्व वस्तु का चर्चा हो जाए, होते रहे, होते आए हैं, ऐसा नहीं कि कभी परम सत्व वस्तु का चर्चा नहीं हो रहा, कभी कभी कोई आदमी को पता चलता है और हर जगह नहीं मिलता, रेयर चीज है। जो हृदयवान व्यक्ति है, जिसका अंदर में हृदय है, हृदय मतलब जिसका पॉजिटिव कंसेप्शन है, हृदय में, हृदय मतलब हार्ट जिसका अच्छा है, जो समझ लिया है कि अनंत ब्रह्मांड में भगवान छोड़कर वो दूसरा कोई रास्ता है नहीं, ऐसा हृदयवान व्यक्ति ये प्रेय छोड़कर श्रेय लाभ करने के लिए दौड़ता है। और विवेकहीन अल्प मेधा व्यक्तिगण अपना योग और क्षेम, मतलब जो कुछ भी है उसका प्रोटेक्शन और अलब्ध वस्तु, योग मतलब अलब्ध वस्तु का लाभ, क्षेम मतलब जो कुछ है उसको रक्षा करना, योगो क्षेम, योग मतलब जो नहीं है वो चाहिए हमको, जिसका चाहत है वो हमको चाहिए, ये योग, ये सब चीज प्राप्ति करने के लिए, अलब्ध वस्तु का लाभ के लिए
और खेम लब्ध वस्तु का संरक्षण के लिए एतद उभय, ये जो दो चीज है ये प्रयोग को आश्रय करके चल रहा है। अल्प मेधा वाले, अल्प बुद्धि वाले, उपात कह रहे हैं कि ये तो श्रेय कथा सुनने के लिए बहुत कम आदमी मिलेगा ही नहीं पूरा दुनिया में, और अगर दो चार जन मिल भी जाए वो सुनने का बाद ये उपलब्धि कर पाए कि नहीं कर पाए ये भी एक संशय है। जैसे ये तत्व जो है बड़ा कठिन है, बड़ा अद्भुत है, बड़ा सुदुर्लभ है, इंद्र महाराज और विरोचन तत्व ज्ञान प्राप्ति करने के लिए बृहस्पति गुरुदेव के पास पहुंचे, एक ही साथ बैठ के प्रवचन सुने, सब कुछ किए, लेकिन संस्कार अलग होने का कारण विरोचन के अंदर में कुछ दूसरा भावना आया, एब्सोल्यूट ट्रूथ का एक अलग सा रिफ्लेक्शन पड़ा, और इंद्र महाराज के अंदर में दूसरा कुछ एक नहीं है। जब भी एक ही साथ सुना, पहले संस्कार का अनुसार उसका रिसीविंग पावर, पकड़ने का क्षमता अलग होता है। तो प्रभुपाद कह रहे हैं कि अगर दो चार समान पृथ्वी में तमाम पृथ्वी में अगर कम्ब ऑपरेशन अगर चलाया जाए तो दो दस मिल सकता है, लेकिन इनमें से कौन का अंदर में ये उपलब्धि आया है, किसी का अंदर में उपलब्धि वास्तव आया कि नहीं। बहुत सारे ज़्यादातर ये होते हैं कि सुनने का बहाना करते हैं, सुनने के बाद भी उपलब्धि में उतारते नहीं। और एक बात भी बहुत और एक बात भी बहुत एकदम निष्ठुर सत्य है, एक है ये श्रेय विषय में तत्वविद जो व्यक्ति है ये भी रेयर है। श्रेय विषय के बारे में जो तत्वविद है ये निपुण वक्ता, आश्चर्य वक्ता कुशल लभ्या, सुना ना उपनिषद का बात है, आश्चर्य वक्ता, आश्चर्य अश्वक्ता, कश्यवक्ता, आश्चर्य अश्वक्ता, अर्थात ये अप्राकृत विषय का वक्ता, तत्व ज्ञान भगवत तत्व विज्ञान का वक्ता है, वो सुदुर्लभ है। आश्चर्य अश्वक्ता कुशल अश्वलभ्या, और प्रभुपाद कह रहे हैं कि अगर मिल भी जाए, दो एक मिल गया भगवत तत्व विज्ञान में पूरा प्रतिष्ठित है सुनिपुण वक्ता तत्वीर महापुरुष, कदाचित अगर मिल भी गया लेकिन वो आचार्यों का अनुगमन करने वाले, सुनने वाले, हजम करने वाले और भी सुदुर्लभ। वक्ता अगर मिल भी गया, श्रोता तो और सुदुर्लभ है। आश्चर्य वक्ता कुशल लभ्या, प्रभुपाद कह रहे हैं जो निरपेक्ष भूमिका में नहीं है ऐसा किस्म का अनंत वक्ता जगत में मिल सकता है। ये जगत नहीं, अनंत जगत है, कहीं भी कहीं ना कहीं तो है। जो वक्ता है वो निरपेक्ष भूमिका में नहीं है, ऐसा अगर वक्ता जो निरपेक्ष भूमिका में नहीं है और प्रवचन दे रहा है, अपना जीवन जिंदगी में अप्लाई नहीं कर सकता, प्रयोग करके देख नहीं सकता, ऐसा किस्म का अनंत कोटि वक्ता नरक में चले जाएंगे। प्रभुपाद जी कह रहे हैं हो सके तो किसी का गुस्सा भी आ गया होगा, क्योंकि शास्त्रों का यह कहना है, पहले भी
ये जो वक्ता है वो अगर उल्टा बता रहे और जो कुछ बता रहे अपना जीवन जिंदगी में परीक्षा करके नहीं देखा, अपरीक्षोपदिष्टम जत जगत नाशाय तद भवेत, अपरीक्षोपदिष्टम जत जो उपदेश कर रहा है वो अपना जीवन जिंदगी में परीक्षा करके देखा भी नहीं कि कैसा लगता है, अपरीक्षोपदिष्टम जत जगत नाशाय तद भवेत, जगत को सत्यनाश कर दे। और पहले बहुत बार कह चुके हैं कि ये जो उल्टा कह रहे हैं ये दोनों सुनने वाले और बोलने वाले दोनों ही अनंत काल के लिए नरक का रास्ता प्रस्तुत कर रहे हैं, नरक में चले जाएंगे। प्रभात कह रहे हैं जो व्यक्ति माने जो बोलता है, जो व्यक्ति अन्येन श्रृणोति य तो उभौ व्रजतः निरयम कालम अक्षयम, अक्षय काल के लिए नरक में चले जाए। अन्याय जो निरपेक्ष नहीं है, प्रभुपाद कह रहे ऐसा वक्ता जगत में बहुत है, बहुत सारे धर्मीय जलसा हो रहा है, धर्मीय सभा नहीं धर्मीय जलसा हो रहा है, थोड़ा मजा भी हो जाए, कुछ चकाचक हो जाए, कुछ सारे चल रहा है, सारे व्यवस्था रहे महाराज। जो निरपेक्ष नहीं है ऐसा अनंत गरीब वक्ता जो है प्रभुपाद कह रहे कि नरक में चले जाएंगे, कि तो निर्भीक होके लोग हमारा विरुद्ध में चले जाएंगे, हमारा सुनेंगे नहीं है, ठीक है नहीं सुनेंगे तो किसका बाप का जा आता जाता है। प्रभुपाद कह रहे कि लेकिन निरपेक्ष होके निरपेक्ष सत्य कथा जो बोलने का प्रयास प्रचेष्टा जो लोग कर रहे हैं, ये सौ सौ जन्म का बाद भी सत सत युग सौ सौ युग का बाद भी कोई ना कोई ये प्रवचन का ये निष्ठुर सत्य भजन के एब्सोल्यूट ट्रुथ का निगूढ़ सत्य कथा गुप्तातिगुप्तो सीक्रेट सत्य वचन समझ सकते हैं, हो सके। सौ सौ युग बाद सौ सौ जन्म के बाद सौ सौ युग के बाद भी कोई ना कोई आदमी ये निगूढ़ सत्य प्रवचन सुन सके ग्रहण कर सके ये भी हो सकता है। बहुत कष्ट करके संत महात्मा लोग अपना जीवन जिंदगी भजन करते हैं, लोग सोचते हैं कि मजाक है, जो भजन करते वो जानता है कि कितना गैलन्स ऑफ ब्लड देना पड़ता है, कितना कष्ट उठाना पड़ता है, कितना कष्ट उठाना पड़ता है दिन रात, और ये कष्टार्जित, ये प्रभुपाद कह रहे हैं कि कष्टार्जित सौ सौ गैलन जो खून है जब तक व्ययित अर्थात यूज नहीं हो जाए तब तक एक आदमी को सत्य वचन समझाना बहुत मुश्किल होता है, ये समझते ही नहीं। पहला बात तो इसका अंदर में कोई डिमांड नहीं है, वो समझना नहीं चाहता है, जिसका अंदर में डिमांड है जो चाहता है, जैसे परीक्षित महाराज समझ गया कि महाराज और कुछ रास्ता है नहीं। परीक्षित महाराज समझ गया और कुछ रास्ता है नहीं, यही एक ही रास्ता है, ऐसा मापिक आदमी दुनिया में मिलना बहुत मुश्किल है, मिलता ही नहीं, कहाँ मिले। इसलिए हर आदमी प्रवचन होने से ही समझ लेगा, कितना लाखों आदमी सब्सक्राइबर है ये बड़ा बात नहीं है, वेश्या नित्य करता है उसका लिए सब्सक्राइबर लाखों होता है, और एक वेश्या प्रवचन करता है उसका लिए भी लाखों। इधर आओ नवद्वीप में देखो, उधर नवद्वीप तो नहीं है, नवद्वीप ग्राम ये मेटेरियल लोग रहते हैं, यहाँ पाला कीर्तन है, कीर्तन चल रहा है,
हैं, माताजी लोग एकदम डांस करते करते करते, ये सब भी देखो जाके कितना लाखों आदमी का भीड़ है। एब्सोल्यूट वैल्यूएबल चीज को प्राप्त करने के लिए आदमी का भीड़ भड़ा का कम होता है। एक बड़ा कीमती ज्वेलरी शॉप में है, सारा दिन में दो तीन आदमी आता है कि नहीं आता, और पंसारी का दुकान में जाओ तो हर वक्त लोग रह गए रहते हैं, ऐसा ही है। तो इसका लिए प्रभुपाद कह रहे हैं कि इसका लिए हमारा घबराहट नहीं है कुछ, इसके लिए हमारा कुछ चिंता नहीं है। प्रभुपाद कह रहे हैं कि रूप रघुनाथ तेरे कथा, रूप रघुनाथ का जो सिद्धांत तो विचार है, ज्यादातर आदमी ग्रहण करने के लिए बिल्कुल तैयार है नहीं। दुनिया का मैक्सिमम आदमी ये सब ग्रहण करने के लिए तैयार है नहीं, इसीलिए किसी का हृदय अगर टूट गया, दिल टूट गया, ये उचित नहीं है। अगर दिल टूट गया तो मतलब अंदर में प्रतिष्ठा का कामना वासना है। कोई अगर चाहत नहीं है तो क्या कुछ हो रहा है उसमें, क्या मतलब है, होने दो जब हो रहा है। कोई चाहत तो है नहीं, कोई डिमांड है नहीं, बस भगवान को रिझाने के लिए, संतुष्टि विधान करने के लिए, गुरुवर्गों का चरण का सेवा करने के लिए बस। प्रभुपाद कहते थे हमारा जो हमारा जो हरी कथा है, हमारा जो प्रवचन हरि कथा है, ये हमारा गुरुवर्गों का एब्सोल्यूट दासत्व है। हमारा प्रवचन कोई हमारा अपना कुछ विशेष सुविधा का विशेष नहीं है। हमारा प्रवचन प्रमाण करके रख देगा, हमारा प्रवचन प्रमाण करके रख देगा कि ये सबसे बड़ा हमारा गुरुवर्गों का दासत्व है, सर्वेटरशिप, और कुछ कारण नहीं है बस। इसलिए हर वक्त प्रसन्न है। काल चर्चा करते करते गीता जी का इतना तक आया, अपरियामितास्तु अन्याम प्रकृतिम विद्धि मे परम जीव भूता महाबाहो जयेदम धर्यते जगत। जब भी ये चर्चा हो भी गया, फिर भी विशेष ये है, इसमें अनुभव में लाना जरूरी है, नहीं तब अनंत काल आदमी जन्म मरण के चक्कर में चलते रहे, ये विशेष बात समझ में नहीं आए तो उसका अंदर से माया कभी निकल नहीं सकता, निकलना संभव नहीं, ये समझना जरूरी है। पहले हम चर्चा किया पराप्रकृति जड़ा है, इसमें प्राण नहीं है, अपरा प्रकृति जड़ा है। ये जो अपरा प्रकृति जड़ा है, परा प्रकृति जो चेतन है, और परा प्रकृति जो चेतन है ये जीव भूता है। चिन्मय जगत का जो विन्यास है ये तो भगवान का अंतरंगा शक्ति इसके द्वारा धृत है। सब कुछ अप्राकृत जगत का जो योग माया जो है, अप्राकृत जगत का चिन्मय जगत का विन्यास है। ये जड़ जगत में अपराशक्ति जो जड़ा प्रकृति, और पराशक्ति जो चेतन है, जो जीव भूता जिसका बारे में भगवान बताएं, जीव भूता महाबाहो जयेदम धर्यते जगत, ये इसके द्वारा ही सारा जगत विधृत है। तो चेतन सारे जो जीव भूता है, जो भगवान का जीव भूता, ये जो पराशक्ति इसके द्वारा तमाम जगत विधृत है, होल्डेड है, चल रहा है पूरा। इसके कारण पराप्रकृति चेतन जीव भूता, इसका बारे में ही गीता में बताया गया कि ये क्षेत्रज्ञ है, याद है ना, काल चर्चा किया था। क्षेत्रों किसको बोलते हैं, मैंने क्षेत्रों तो मतलब क्षेत्रों का मतलब है फील्ड, हाँ क्षेत्रों का मतलब है हमारा खेती बाड़ी है, क्षेत्रों है मतलब खेत मतलब फील्ड।
भगवान गीता में इसको क्षेत्रों का साथ तुलना की, क्योंकि जैसे जमीन को कल्टीवेशन किया जाए, वो आबादी करने से उसके बीज बोआ जाए, पानी हवा चले और सूरज का ताप भी चले, तो उसका अंदर से अंकुरोद्गम संभव है। आगे चलकर जो बीज बोआ है उसका पेड़ पौधा पैदा होके फल फूल से भरा हरा भरा हो सकता है। इसीलिए खेत में जो जोता जाए, कल्टीवेशन किया जाए, इसका साथ तुलना किया है। ये जो हमारा शरीर है, ये जो शरीर पार्थो क्षेत्रो एरे को है, ये गीता का अगर बंगला में अनुवाद किया जाए माने ऐसा होता है, हे अर्जुन, ये जो शरीर है इसको खेत का साथ तुलना किया गया। बल्लाव जी महाराज जी है जगत गुरु, गुरु तत्व का मूल है ये बल्लाव जी महाराज। देखना अपना अपना कंधे पे लिया हुआ है कौन है, क्या है, वो हल है, प्लाव, लांगल, और एक हाथ में मारने के लिए जो है मुशल है, एक चप्पा दे देगा। चप्पा जानते हो, हैं, वॉलीबॉल में या तो ये बैडमिंटन में चप्पा है, एक हाथ में मुशल, एक हाथ में पकड़ा हुआ है हल। हमारा ये हल क्या करे बल्लाजी महाराज, क्या काम का, पहले यही तो बात है। बल्लाजी महाराज हमारा हृदय रूप क्षेत्र का कर्षण करने के लिए राजी है, अगर आप राजी हैं। आप अगर राजी है तो बल्लाजी महाराज करे, मियां बीबी राजी तो क्या करेगा काजी। बल्लाजी महाराज तब करे जब किसी ने शरणागत हो गया, बल्लाजी महाराज का कृपा उसका ऊपर हो जाए और बल्लाजी महाराज को उसका क्षेत्र को, हृदय क्षेत्र को, उसका जो हृदय क्षेत्र है जीवों का, इसको कल्टीवेशन करने के लिए तैयार है। चलो फर्टाइल जमीन को उर्वर बना दे, फर्टाइल इतना उर्वर बना दे, इसमें गुरु रूपी बल्लाव जी महाराज जब बीज का बो दे, भगवान का सेवा का भाव, आ उसका साथ श्रवण कीर्तन जले करे सेचन, श्रवण कीर्तन जले करे सेचन, माली होइया से ही बीज करे रोपण, और इसके बाद माली होइया से ही बीज करे रोपण, श्रवण कीर्तन जले करे सेचन, उपजिया बारी लता ब्रह्मांड भेदी जाए, उपजिया बारे मतलब स्प्राउट कम आउट, अंकुरोद्गम हुआ, अंकुर बढ़ते रहे, पेड़ पौधा आगे चलते रहे, और बिरजा ब्रह्मांड भेदी, बिरजा ब्रह्मांड पार करके भाव जो है, ये पेड़ पौधा जो गुरुजी ने दिया था बीज, इसको बहुत प्रोटेक्शन दिया। केशव गोस्वामी महाराज कह रहे हैं बीज बोने का बाद खेती में अगर दिखवाली अगर ठीक से ना हो पाए तो फायदा कुछ नहीं, बेकार हो जाए, जमीन खराब हो जाए, छागल आए तो भेड़े आए तो बिजाड़ आके उजाड़ करके चले जाएगा। काल बिजार आया था, काल एक हमारा गौशाला में तोड़ फोड़ करके, हम लोग नहीं था कोई, पूरा तोड़ फोड़ करके दीवार फियार अंदर में आए, अगर बाहर का बिजार है बहुत बड़ा, हमारा एकदम गौशाला में घुसकर एकदम तांडव करके गया, एकदम खून पसीना कर दिया हमारा जो बॉयल है, इसलिए काल पूरा उदास था, मैं मन नहीं लग रहा था। फिर डॉक्टर बुलाया, खून खराब हो गया, फिर इतना बेचारा है बाहर में नहीं जाता, इसको मार फाड़ के ऐसा करके गया तोड़ फोड़ के, सारे अब नया बनाना पड़ेगा। काल उदास हो गया था ऐसा, हाय हाय, आया तो गांव का पूरा आदमी बचाया, नहीं तो मर जाते। ह
हल्ला गुल्ला हो रहा है। तो केशव महाराज जी कह रहे हैं कि अगर खेतों में जोता जाए उसका बाद अगर बीज बोया जाए, पानी हवा चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, सूरज का धूप भी है, अगर प्रोटेक्शन नहीं दिया जाए तो कभी भी संभव नहीं कि फसल बिना कोई उत्पात फसल को घर में लाया जाए, संभव नहीं। कुछ भी उत्पात आए हो सके, कभी कहां से उत्पात आ जाएगा कोई ठिकाना नहीं। ऐसा करके केशव गोस्वामी ने बताया, तात्पर्य यह है केशव गोस्वामी आज कह रहे हैं अगर किसी का तकदीर अच्छा है, भजन का इच्छा भी है, बहुत सेवा का भावना भी पैदा हो, गुरु जी का मंत्रो दीक्षा से पावर भी आ रहा है, फिर भी अगर अपराध रूपी माता हाथी मत्त हस्ती मैड एलिफेंट, इसको अगर रोका नहीं जाए कभी भी, प्रोटेक्शन फुल प्रोटेक्शन अगर नहीं लिया जाए, भजन का रास्ते में कभी भी पतन हो सकता है। क्योंकि हर आदमी तो सिद्ध आत्मा नहीं है, ऐसा तो नहीं कि हर आदमी सिद्ध आत्मा है आया और जाएगा, साधन सिद्ध हो सकता है ना। ये साधन सिद्ध के लिए साधन भजन में लगे हुए वजह, जो साधन सिद्धि करना चाहता है इसके लिए पल पल में मुसीबत आ पड़ता आ सके, कोई ठिकाना नहीं है, कोई ठिकाना नहीं है, हजारों लाखों करोड़ों मुसीबतें आ सके। कृष्ण भक्त जो होता है, जो भजन करने वाले, वो बहुत चतुर होते हैं। जे जान कृष्ण भजे सहय वर चतुर, दुनिया का लाभ पूजा प्रतिष्ठा हासिल करने वाले जो है वो तो गाधा है, गाधा, वो चतुर नहीं है। वो सोचता है कि हम होशियार है, वो गाधा है, गाधा से भी निकृष्ट है। उसका दिमाग ही नहीं है, पारमार्थिक कोई दिमाग ही नहीं है। केशव गोस्वामी आप कहते थे जो कॉमन सेंस ही नहीं है इसके अंदर में, लीगल कॉमन सेंस, स्पिरिचुअल कॉमन सेंस, सोशल कॉमन सेंस, बहुत सारे कॉमन सेंस तरह तरह का होता है, इसका अंदर है ही नहीं स्पिरिचुअल कॉमन सेंस। वो सोचता है कि दुनिया में नाम कमाने के लिए, पूजा प्रतिष्ठा, धन दौलत इकट्ठा करने के जुटे हुए हैं, वो सोचता है हम बड़ा होशियार है, लेकिन पारमार्थिक हिसाब में सबसे बड़ा गाधा यही है, इससे बड़ा गाधा कोई नहीं है, गाधा से भी बढ़ के ये जुटे हुए हैं, धन दौलत इकट्ठा कर रहे हैं, कोई काम नहीं है। तो केशव गोस्वामी मैं कह रहे हैं कि माता हाथी और पैसा जितना भी आएगा उतना दिक्कत है। क्यों? पैसा आने से अपने को इंपॉर्टेंट बनेगा। हमने देखा एक चमार, बहुत पैसा आया, वो सोचने लग गया कि हम समाज का बड़ा इंपॉर्टेंट आदमी है, यही एक फहमी है। जब भी पैसा ज्यादा आ जाए ना, तभी इसका अंदर में भूत पकड़ लेगा। वो सोचे कि हम समाज में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट आदमी, क्योंकि आदमी उसका पीछा करना शुरू कर दे। हैं, जूता का कारखाना खोला, तकदीर चौंक गया और बाटा में सप्लाई कर दिए, बहुत करोड़ों पैसा का मालिक। वो सोचा कि हम बड़ा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, समाज के आदमी भी उसको महाराज या पैसे वाले हो, आओ बैठो, सभापति बनो। ऐसा ही है, समाज भी ऐसा है, हैं? समाज भी ऐसा है ना, अब क्या करे। गाधे का समाज में ऊटी तो गायन होगा, गाधे का जो असेंबली हो उसमें ऊटी तो ऐसा ऊटी तो सभापति कौन होगा, ऊटी तो होगा और कौन होगा। ऐसा ही हालत हो गया, पैदा हो गया। और प्रबोधानंद सरस्वती बात तो पहले ही खोल के बोल दिया, खोल के रख दिया, ये सत्य प्रवचन, भक्तिपद इहो कंटक कोटि रुद्ध, भक्तिपद इहो कंटक कोटि रुद्ध, हा हा कौज अमे किम हम करोमि, चैतन्य चंद यदि नाद्यम कृतम करोसि, भक्तिपद इहो कंटक कोटि रुद्ध। भक्ति का जो रास्ता है करोड़ों करोड़ कांटे बिछा हुआ है। आदमी सोचता है कि मजाक में ले लिया दीक्षा और थोड़ा
ग्लैमर भी आ जाएगा, प्रतिष्ठा लोग पुकार दिलाएगा हैं गोसाई जी अच्छा है, सारे आदमी ये गोसाई टाइटल लेने के लिए बहुत व्यस्त है। ऐसा करके देखा जाए कि सब कुछ मैं कह रहे हैं कि अगर भक्ति का रास्ते में आया, आगे भी बढ़ रहा है, फिर भी अगर प्रोटेक्शन ठीक से नहीं लिया तो कभी भी इसका पतन हो सकता है, इसका लिए कोई गारंटी है नहीं, इसमें कोई गारंटी है ना कभी भी। इसलिए माता हाथी अर्थात पागला हाथी अपराध रूपी, अपराध रूपी जो माता हाथी मत्त हस्ती अगर घोस के घुस गया हृदय में, हृदय के क्षेत्रों में जो बीज बोया हुआ था सारे के सारे खराब करके एकदम तांडव करके निकल जाएगा, बस भक्ति राज्य से छूटी है। फिर याद आएगा सैटरडे क्लब के बारे में, पहले आया था बीच में भूल गया था गुरु वैष्णव का कथा सुनते सुनते, और पैसा जितना है उतना ही खतरा है, कुछ नहीं है तो हमारा ठीक है, अरे हेड नहीं है तो हेडेक कहाँ से आएगा, जितना हेड बनाओ उतना हेडेक होगा, हेड नहीं है बड़ा आराम से चलो कोई बात नहीं, छोटा मोटा तो होगा ही। तो ऐसा भगवान कह दिए कि देखो ये जो शरीर को क्षेत्रों कल्टीवेशन फील्ड जैसा तुलना किया गया, अर्जुन को भगवान बोले देखो ये शरीर जो है इसका मंदर में कितना लहर चल रहा है, सतरह जो तमोगुण का लहर चल रहा है, इसका भी खेती बाड़ी हो रहा है, कितना सारे प्लान प्रोग्राम 5 ईयर्स प्लान, वो जमीन खरीदेंगे वहाँ मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग बनाएंगे और मेडिकल ये खुलेंगे, बहुत सारे प्लान चल रहे हैं। और ये जो हृदय क्षेत्र है हृदय, इसमें बलदाव जी महाराज अगर चाहे, अगर आप अनुकूल हो जाए तो बलदाव जी महाराज की कृपा बन जाए तो वो बलदाव जी महाराज उसको कल्टीवेशन करके उसमें सही तरह उसको फर्टाइल बना देंगे, फर्टाइल माना उर्वर, बहुत अच्छा जमीन बना देंगे जिसमें सवन कीर्तन जल का प्रभाव से भक्ति लता बीज का माना आगे चलने में कोई दिक्कत नहीं होगी, बढ़ते रहे। ऐसा ही बलदाव जी महाराज का काम है। और यहां जो बता रहे भगवान जे ए जीव भूता महाबाहो, हे महाबाहो महावीर, ये जो हमारा जो जीव भूता जे परा प्रकृति है इसके द्वारा ही तमाम जगत चल रहा है, हिल रहा है, चल रहा है, चल रहा है। ये अगर नहीं है तो प्राकृति प्रकृति क्या कर सके। भगवान कह रहे हम ही क्षेत्रज्ञ रूप से, ये तो शरीर है खेत है, और हम ही क्षेत्रज्ञों रूप में सर्व क्षेत्र में विराजमान रहते हैं, हर शरीर का अंदर में परमात्मा के रूप में क्षेत्रज्ञों अर्थात एक क्षेत्रों जो है फील्ड का है, फील्ड जो है क्षेत्र है, इसका जो महिमा है क्या राज है रहस्य है, क्षेत्रज्ञों गो मतलब जो जानता है इसका रहस्य, ये शरीर क्या चीज है, कहाँ तक चले, क्या करना चाहिए, ये क्षेत्रज्ञ साम दुनिया का जानकारी भगवान का झोली में है। भगवान कह रहे हम ही क्षेत्रज्ञ रूप से हर क्षेत्र में अर्थात शरीर का अंदर में विराजमान रहते हैं। जो क्षेत्रज्ञ हैं यही जीव चैतन्य, और ये जो प्रकृति प्रकृति जड़ा है लेकिन प्रकृति का साथ जुड़ा हुआ है जो प्रकृति जरितो जो खंड चैतन्य, एक तो है अखंड चैतन्य वस्तु जो विभु चैतन्य वस्तु ये ब्रह्म वस्तु है
जीव भी ब्रह्म वस्तु है लेकिन ब्रह्म नहीं, ब्रह्म वस्तु है। प्रकृति जड़ित जे जो खंड चैतन्य, अखंड चैतन्य है चैतन्य चंद्र, खंड चैतन्य ये परा प्रकृति चेतन, ये जो है चेतन वस्तु है बहुत क्षुद्र है। आधार आधार जैसे आधेयो, समझा नहीं मेरा बात, आधार आधार जैसे आधेयो को पकड़ के रखता है। जैसे हमारा पास एक आधार है 2 लीटर का शीशे का पात्र, उसमें पानी रखा हुआ है 2 लीटर, और तो आधार जो है शीशे का जो पात्र है उसमें आधेयो जो वस्तु आधार में है उसको पकड़ के रखा है। आई बात समझ में? सो प्रकृति जड़ितो जो खंड चैतन्य यही परा प्रकृति, आधार जैसे आधेयो वस्तु को पकड़ के रखता है, गिरने नहीं देते, उछालने नहीं देते, ऐसे ही अधिष्ठान चैतन्य दृश्य प्रपंचों को पकड़ के रखा है। अधिष्ठान चैतन्य तमाम चीजों में अधिष्ठित है भगवान, अधिष्ठान चैतन्य वस्तु जो है और दृश्य प्रपंचों जो है जड़ प्रपंच जो है इसको पकड़ के रखा है। और चेतन का सान्निध्य के कारण अचेत ये प्रकृति का अंदर में चेतनाभास, चेतनाभास का पैदा हो जाता है और लगता है कि प्रकृति का भी प्राण है। जैसे जीवों का शरीर में जब तक प्राण रहे तब तक इसका कीमत है, अगर प्राण निकल गया तो फेंकना पड़े शरीर को। जैसे जीव शरीर में जितना समय तक प्राण का अधिष्ठान है तब तक नास नास में बूंद बूंद पानी में सारे प्राण का संचालन विद्युत का मापिक होते रहते हैं। जीव शरीर में जब तक प्राण रहे तब तक शरीर रहता है नचेत, अगर नहीं तो इसको नष्ट हो जाता है, फेंकना पड़ता है। क्यों? ये शरीर का कीमत तब तक था जब तक चेतन का अधिष्ठान था, जीव चैतन्य अनुचैतन्य है, चेतन पार्टिकल अनुचैतन्य। जड़ प्रकृति का सर्वत्र कहाँ नहीं है, कहाँ है नहीं, कहाँ नहीं है ऐसा दृश्य, जड़ प्रकृति का सर्वत्र ऐसा मापिक चेतन आत्मा व परा प्रकृति नस नस में घुसा हुआ है। किसी जगह इसका अभिव्यक्ति है, अभिव्यक्ति मतलब प्रकाशित फॉर्म में, प्रकाशित रूप में किसी किसी जगह, अप्रकाशित छुपा हुआ आवरण के द्वारा आच्छादित रूप में। इसीलिए भगवान कह रहे हैं कि ये चराचर जगत हमारा परा प्रकृति के द्वारा वृद्धित है, विशेष रूप में वृद्धित है। विधित मतलब विशेष रूप में धृत है, होल्ड इट टोटली, होल्ड इट, ऐसा करके भगवान व्याख्या किया। काल भी इसका थोड़ा चर्चा हुआ था। अपर्यामितस्तु अन्याम प्रकृतिम विद्धि में पराम जीव भूता महाबाहो जयेदम धर्यति जगत, ये समझना चाहिए। इसका बात का भी श्लोक चर्चा 2 श्लोक हुआ था, टच किया था। एतद् जनिनी भूतानि सर्वानि इति उपधारयो अहम् कृष्णस्य जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा। सर्वानि भूतानि चेतना चेतन
चेतना चेतनात्मक सर्वभूत, चेतन अचेतन तमाम कुल मिला के सारे, चेतना चेतनात्मक सर्वभूत सर्वाणि भूतानि, ये शब्दों के द्वारा इंडिकेशन किया गया। एतद् जनिनी, ये उभय प्रकृति जनिनी के द्वारा उभय प्रकृति जिससे प्रसवित होती है, इसको मीनिंग किया एतद् जनिनी, एक वचन नहीं है दो वचन, एतद् जनिनी, ये उभय किस्म का प्रकृति, एक है परा प्रकृति, एक है अपरा, एक है परा। एतद् जनिनी यही तो किस्म का उभय उभय प्रकृति से जातो उत्पन्न हुआ है। इति उपधारयो, मेरा ये दो प्रकृति है इससे तमाम दुनिया का प्रकाश है। इति उपधारयो उपधारयो, ये समझने का कोशिश करो, जानने का कोशिश करो, जे हम अर्थात मैं कृष्णस्य जगत, कृष्णस्य जगत समग्र जगत का, कृष्णस्य कृष्णस्य जगत समग्र जगत का प्रभाव, मतलब उत्पत्ति का कारण प्रभाव, उसके बोला प्रलयस तथा, अर्थात प्रभाव माने उत्पत्ति तथा प्रलय अर्थात विनाश का कारण भी मैं हूं। डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्रत्यक्ष परोक्ष रूप में तमाम चीज जो चल रहा है सारे भगवान का इशारा से चल रहा है। जब भी जीवों का अंदर में फ्रीडम दिया गया, लिबर्टी स्वाधीनता, जीव का जो अनादि बहिर्मुख भाव ये भी इटर्नल है, जब भी ये आता है भगवान से आया है, भगवान विमुख हुआ है, सब तो है ही है, लेकिन अपरागिक जगत का विषय में विचार बनाना बहुत मुश्किल है ये जड़ बुद्धि लेके, क्योंकि हम लोग हैबिचुएटेड नहीं है, हम लोग ये प्राकृत जगत का जो टाइम स्पेस एंड मैटर इसी में हैबिचुएटेड है, इसका बाहर कुछ है सोच भी नहीं सकता, हम लोग थ्री डायमेंशन में हैबिचुएटेड है, फोर डायमेंशन कुछ हो सकता है क्या? अब हमको क्या पता, हमको तो है भी, हमको तो पता ही नहीं, एक्सपीरियंस नहीं है, कहाँ कहाँ दुनिया में क्या चल रहा है अनंत ब्रह्मांड में, हमको क्या पता। तो अहम कृष्णस्य जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा, भगवान यद्यपि डायरेक्टली कोई जीवों का लिबर्टी में स्वाधीनता में हस्तक्षेप नहीं करते, मतलब चेतन वस्तु का ऊपर हस्तक्षेप करे कि इसका चेतन का जो भाव इसका ऊपर भगवान दखलदारी करना नहीं चाहते। जब भी इसका रिमोट कंट्रोल भगवान का हाथ में ही है, जीव तत्व का बारे में चर्चा होते हुए आया है कि इसका जो फलदान प्रभाव जो है भगवान का हाथ में, रिमोट कंट्रोल, जीव का बीज है पूर्व कर्म काल का बीज, उसका मुताबिक कर्म करते चले, और बीज अगर बोआ जाए उसमें अगर हवा नहीं है पानी नहीं है, पानी मतलब अगर बारिश नहीं भई, अगर उसमें बारिश नहीं भई, बादल नहीं है बारिश नहीं है, तो बीज का अंकुरोद्गम कदापि संभव नहीं। तो इनडायरेक्टली टोटल कंट्रोलिंग जो है रिमोट कंट्रोल भगवान का हाथ में ही है। जब भी भगवान गीता में कह दिए कि नादत्त कस्यचित् पापम न चैव सुकृतिम विभुम अज्ञानेन आवृतम ज्ञानम तेन मुह्यन्ति यन्तवः, हम विभु वस्तु अखंड चेतन वस्तु ब्रह्म वस्तु जीवों का जो पाप और पुण्य ये सब लेने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि यह मनमानी चलता है जीवात्मा चेतन लिबर्टी जो दिया गया जो स्वाधीनता का उस मिसयूज किया। अब भगवान देख रहे हैं, भगवान कह रहे हैं कि तो हम तो ये इस चीज में हम तो कुछ नहीं बोला ये करो, यद्यपि इसका जो कुसंस्कार है खराब घटिया संस्कार है
वो संस्कार का मुताबिक माया उसको चला रहा है, तो माया चला भगवान ही चला है, माया भगवान का बहिरंगा शक्ति। तो डायरेक्टली अनडायरेक्टली सारे कंट्रोलिंग रिमोट कंट्रोल जो है भगवान का हाथ में ही है, इसमें कोई संदेह है नहीं। जब भी भगवान ने किसी को बोला नहीं तू खराब रास्ता में जा, भगवान बोला नहीं, फिर भी चल दिए, क्या करें। अब आप उसका जो कर्मफल जो है, कर्मफल बीज रूप में दूसरा जनी जोनी में चले, जन्म लेने का बाद भी अपना जो बीज है उस बीज का धीरे धीरे फल फूल हो, और फल देने वाला मालिक जो है भगवान है। इसीलिए कह रहे हैं कि ये जो प्रभाव ये उत्पत्ति है तथा प्रलय विनाश इसका भी कारण मैं हूं। हे अर्जुन, एतद जनिनी भूतानि सर्वानि उपधारयो अहम कृष्णस्य जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा, ये बताया। चेतनात्मक सर्वभूत भूतानि सर्वभूत अतस्ताव जंगम से लेकर सारे निखिल जगत, एतद जननी का अर्थ है एते क्षेत्रो क्षेत्रज्ञ स्वरूपे दिविदे प्रकृति योनिकरण भूते जेसाम तानी, समझा मेरा बात। एतद जननी मतलब एते क्षेत्रो क्षेत्रज्ञ स्वरूपे दिविदे प्रकृति योनि कारण भूत जैसाम तानी, क्षेत्र क्षेत्र को रूप हमारा अपरा उपरा प्रकृति द्वय ये जगत का कारण है। ये जगत में जो कुछ भी दिखाई पड़ता नहीं दिखाई पड़ता ऑल टोटल रीजन भगवान है। सब एक्चुअली सारे चीजों का कारण ओरिजिनल रीजन जो है प्रकृति पक्ष जगत का कारण भगवान है। ऐसा करके भगवान कह रहे हैं कि देखो मत्तः परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनंजय, हमसे बढ़कर कोई तत्व अनंत ब्रह्मांड में किसी जगह है ही नहीं। मत्तः परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनंजय, मेरे से बढ़कर उत्कृष्ट उत्तम मत्तः परतरम नान्यम किंचित अस्ति धनंजय, वो है ही नहीं कुछ चीज। क्योंकि मई सर्वमिदम प्रोतम सूत्रे मणिगणाएं पो, आगे चल के भगवान इसका रहस्य भी कहेंगे। हम तमाम जगत में घुसे हुए हैं, और फिर भी मेरा एक अलग फिर भी मैं ये तमाम जगत में किसी जगह नहीं हूं। जैसे कि उदाहरण दिया था, याद है मिसाल दिया था, एक नया फैक्ट्री बना, पूरा एकदम फैक्ट्री का सेटअप तैयार है, सारे आदमी रेडी है, डायरेक्टर असिस्टेंट डायरेक्टर फोरमैन एंड लेबर को चलाने वाले जो मैनेजर सारे हैं, रॉ मटेरियल है, फैक्ट्री का तमाम सेटअप रेडी है। लेकिन कंप्लेन आया फैक्ट्री मैनेजर का, बाद काम नहीं हो रहा। बोले क्यों, क्या हुआ, काम नहीं क्यों रहा है, सब तो है रेडी। बोला हाँ सब है लेकिन करंट नहीं है। करंट जब तक नहीं है फैक्ट्री के जितना भी सेटअप कर लो, कुछ भी कर लो, माथा पीछी कुछ फल होगा नहीं। सृष्टि का रहस्य काल थोड़ा बताया, फिर टच दिया हमने, कुछ नहीं बताया, थोड़ा सा टच। इसमें एक रहस्य है, देवता लोग सब सृष्टि बनने का बाद सारे देवता लोग हैरान हो गया और ठाकुर जी के पास प्रार्थना करने लग गए, ठाकुर जी कुछ नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्यों क्यों कुछ नहीं हो रहा है, सब दे दिया मैंने। बोले तो दे तो दिया,
आपने तो सभी दे दिया, प्रकृति का सारे सब कुछ दे दिया, लेकिन वी कैन नॉट हार्मोनाइज। आपस में जो हिल मेन, जो एडजस्टमेंट, हारमोनी आता ही नहीं, फिर कैसे नहीं आए। बोले ठीक है चलो आगे चलो। ठाकुर जी फिर क्या किया, तमाम दुनिया में प्रविष्ट हो गया। जैसे इलेक्ट्रिसिटी को दिखानी या भूतों का माफिक, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी का प्रभाव तो पता चले, ऐसे ठाकुर जी को दिखा नहीं गया, लेकिन ठाकुर जी तमाम भूतों में प्रविष्ट हो के बोले चलो अभी चलो, अभी रिद्धिम आ गया। अब धक्का धक प्रकृति चलना शुरू कर दिया, प्रकृति को चलाया ठाकुर जी। जैसे विद्युत को देखा नहीं जाए, लेकिन फैक्ट्री का पूरा सेटअप होने के बावजूद कोई काम का नहीं है, ऐसे ही पकड़ लो, ऐसे ही पकड़ लो। लेकिन भगवान का एक रहस्य है, भगवान बोला चतुश्लोकी भागवत में भी, हम जगत का अंदर में कोने कोने में हर नस नस में मैं हूं, फिर भी मैं किसी जगह, अमित जगत वसी जगत अमाते, अमित जगत वसी, हम जगत में बैठे हुए हैं, तमाम चीजों में, बूंद बूंद में, अनुपरमाणु में, अमित जगत वसी जगत अमाते, हम जगत में बैठे हुए और हम में जगत है। उसका नेक्स्ट लाइन में कह रहे हैं कि ना ही जगत वसी ना जगत अमाते, ना तो हम जगत में प्रविष्ट है, ना जगत हम में है, हम पूरा एक्सक्लूसिव एक तत्व है अचिंत शक्ति के द्वारा। मेरा एक सच्चिदानंद स्वरूप का इटर्नल एग्जिस्टेंस जो है, ये स्वाभाविक है, जब भी आपका दिमाग में नहीं आ रहा, फिर भी ये क्वाइट नेचुरल स्वाभाविक है। ऐसा करके भगवान बताएं कि मत्तः परतरम नान्यत् किंचित् अस्ति धनं, कुछ भी नहीं, मैं सर्वमिदं प्रोतम प्रोतम सूत्रे मणिगणाइव, जैसे धागा में अगर मणि कांचन ग्रोथित किया जाए, लेकिन जब ग्रोथित सब कंप्लीट हो गया तो धागा को देखा नहीं जाए, बाहर से मोती को ही देखा जाए, धागा कहाँ है हमारा, नहीं दिखा नहीं पड़ता, लेकिन है तो एक ये धागा है जो तमाम इतना मूल्यवान मणिमुक्त को पकड़ के विधृत रूप से रखे। मई सर्वमिदम, मई मतलब मुझमें, मई सर्वमिदम प्रोतम, तमाम जगत जो है प्रोतम सूत्रे मणिगणाई को, जैसे धागा में माला को ग्रोथित किया जाए, ऐसा मापी की ही मुझ में तमाम जगत है। हे धनंजय, मुझसे श्रेष्ठो परतत्व और कुछ नहीं है, ये पता करके रख देना। ऐसा नहीं समझना कि कोई अगर ऐसा तर्क करे, महाराज बीज जो है सर्व सृष्टि का जो बीज है, बीज से भी तो बेहतर कुछ चीज हो सकता है, ऐसा कोई अगर गलत फहमी आए तो इसलिए भगवान उसको जोर जबरदस्ती एकदम फाइनली बहुत ताकत के साथ बता दिया, मत परतरम नान्यत किंचित अस्ति। अगर किसी का भावना आया, अरे इससे भी तो बेहतर कुछ हो, नहीं ये गलत भावना है, इसलिए बहुत एकदम बहुत पावरफुली बताया, मत्तः हमसे बढ़कर, मत्तः परतरम नान्यत किंच कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, जान के रखना अर्जुन, मत्तः परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनंजय, मई सर्वमिदं प्रोतम सूत्रे मणिगणा इव। अब ये प्रश्न आता है, तमाम दुनिया में ये तो बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट श्लोक है, जब भगवान खुद कह रहे हैं कि मत्तः परतरम नान्यत् किंचित् अस्ति धनंजयो, और मुझ में पूरा जगत धागा में जैसे मणिमुक्त विधृत रहते हैं, ग्रोथित रहते हैं, ऐसा ही मई सर्वमिदं प्रोतम सूत्रे मणिगणा इव, प्रथित है, ग्रोथित एंड प्रोथित, ग्रोथित हल्का शब्द है,
प्रोथित मैंने एकदम यू नो फोर्जिंग किया हुआ है, मोल्डिंग का बात फोर्जिंग किया जाए ऐसा ही बहुत पावरफुल शब्द है। कहने का मतलब है, तात्पर्य यह है कि हम छोड़कर कुछ है ही नहीं। जैसे मायावादी लोग कहते हैं ना सर्वम खरीदम ब्रह्म, किंतु झूठा बोलते हैं। सर्वम खरीदम जो मुखों में बोलते हैं अनुभव में नहीं आता। तो अपने को समझ, अपने को नहीं समझ रहा है कि सर्वम खरीद, तू अपने को समझ, अभिमान क्यों आ रहा है। सर्वम खरीदम ब्रह्म ठीक ही तो है, बात तो सही है, लेकिन सारे व्यक्ति अगर वस्तु अगर ब्रह्म बन गया तो हो गया। ब्रह्म वस्तु अखंड ब्रह्म वस्तु एक है। और आगे चलकर जो श्लोक है उसमें 8 नंबर पे भगवान अभी विभूति कर रहे हैं, अपना विभूति का थोड़ा इंडिकेशन कर रहा है। रसो अहम अपसु कंतियो प्रभा अस्मि सस्य सूर्ययोः प्रणव सर्व वेदेशु शब्द खे पौरुषम निशु। समझा मेरा बात? रसो अहम अपसु, अप माने पानी में जो रस है, मिठास है, रस है, जो कुछ भी है ये सब हम है। रसो अहम अपसु, पानी में जो रस है, रसीला वस्तु है, वह हम है, हम है। रसो अहम अपसु कुंतियो और प्रभास्मि शशि सूर्ययो। शशि मतलब चंद्रमा और सूर्य से जो प्रभा निकलते रहते, इतना उत्ताप प्रभाव ज्योत्सना का किरण चंद्रमा से सारे भगवान के हैं। प्रभास्मि शशि सूर्ययो, शशि सूर्यो का जो प्रभा है जिसके कारण जगत प्रकाशित भूमिका में आते हैं, ये भी मैं हूं। रसो हम अपसु कंतियो प्रभा अस्मि शशि सूर्ययो, शशि सूर्यो का जो कारण है ये मैं हूं। और प्रणव जो है, जो तमाम ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म बाहरण माम अनुस्मरम जा प्रायत तेजोन देहम स्वयाति परमाम गति, भगवान कह रहे हैं। सप्त श्लोक की गीता में भी है, इसका नाम आता है ये श्लोक का है। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म, भगवान गीता में बता दिया ओम कुछ नहीं है। ये ओम जे ओम ओम, ये जो ओम है, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म बाहरण मम अनुस्मरण, इसको स्मरण करते करते चिंता चिंतन करते करते जो शरीर छोड़ता है उसका तो प्रभाव क्या है हम बोल नहीं सकता। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म बाहरण मनस्मरण जो प्रयातित है जो नदी हम सौ जाति परमाम गति, वो उसको परम गति को प्राप्त करता है। तो रसो हम अपसु कौंतियो, अपना विभूति बता रहे, और प्रभास्मि शशि सूर्यो, शशि सूर्यो चंद्र सूर्यो का जो प्रभा है ये भी मैं हूं। और प्रणव जो है सर्व वेदेशु, सर्व वेदों का अंदर में वेद पर ब्रह्म है, परात्पर है श्रुति जो है वो क्या है, वेदस्सो भगवत में बताया भगवान जी, वेदस्सो चाश्विस वेदस्सो च ईश्वर आत्मत्वात्, क्या बताया, वेदस्सो च ईश्वर आत्मत्वात् तत्र मुह्यन्ति सूरयो। वेद साक्षात ब्रह्म वस्तु है, ब्रह्म है परात्पर अखिलेश्वर ब्रह्म, इसलिए ये ब्रह्म वस्तु वेदों का बारे में चर्चा करने जाए तो मोह प्राप्त कर सकता है, क्योंकि अगर शरणागति 100% नहीं है तो मोह प्राप्ति होना कोई अजीब बात नहीं है, हर हालत में हो सकता है। वेदस्यो लिखा हुआ है भागवत जी महापुराण में, वेदस्यो वेदस्यो च ईश्वर आत्मत्वात्, अर्थात ईश्वर और वेद अभिन्न है। तत्र मुह्यन्ति सूरयो, सूर्य मतलब बड़ा बड़ा तत्व ज्ञानी व्यक्ति, सूर्य भूत भविष्यत भवत वर्तमान को ख्याल रखते हुए जो आगे बढ़ता है, इसका भी गलती हो सकता है।
मोहित मोह हो सकता। इसलिए ये जो ओम जो है, ओम शब्द जो है, भगवान बोला प्रणव, इसका नाम ही है प्रणव, समझा। सर्व प्राणी का भागवत जी महापुराण में है, हो सके तो अगला दिन हम बताएंगे। हर प्राणी विशेष करके मानव जाति के बारे में मैं बता रहा हूं, अगर कानों का अंदर में दो उंगली घुसाए हैं, दो उंगली घुसा दो दोनों कान में, जोर जबरदस्ती ऐसा घुसाओ कि कोई बाहर का शब्द ना आए, परीक्षा करके देख लो, एयर प्लग कर दो, एकदम बाहर का कोई शब्द ना जाए, तो अंदर में देखोगे हर वक्त ओम चल रहा है। देखो भागवत में होता है, इसका बारे में अगला दिन चर्चा करें, बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखोगे अपने आप चल रहा है अंदर में, ओम चल रहा है शब्द अंदर में। तो प्रणव सर्ववेदेशु शब्द, शब्द खे आसमान, आसमान में आकाश का गुण है, शब्द है, ये भी मैं हूं। सर्ववेद का जो अंतिम वस्तु है प्रणव, मैं हूं, वो भी मैं हूं। प्रणव सर्ववेदेशु और शब्द खे, खे मैंने आसमान का जो शब्द गुण है वो भी मैं हूं। और पौरुषम निशु, आसर आदमी भी जो हौसला है करने का इच्छा, चलो हम करके दिखा देंगे। ये जो मनुष्यों में जो पौरुष है, ये जो है, ये भी मैं हूं। जीव अपना अपना संस्कार का अनुसार जिसी भी अवस्था में पहुंचे हुए हैं, या तो खराब कर्म करे तो अच्छा कर्म करे, तो अपना कर्म फल का अनुसार करे, लेकिन प्रेरणा जो है फल का, कर्म का जो फल है कहां से मिले, सारे रिमोट कंट्रोल भगवान का हाथ में है। सो इसलिए ये जो इधर एक चीज बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये जो सारे सब शब्दों तो समझ लिया आपने, रसो हम अपसु ये भी समझ लिया, रसो अहम अपसु कंतियो, पानी में जो रस पदार्थ है वो भी मैं हूं, कंतियो प्रभास में सुशिशु जो चंद्र सूर्यो में जो किरण है प्रकाश है ये भी मैं ही हूँ, प्रभा है मैं ही हूँ, और प्रणव जो है एक अक्षर ब्रह्म जो सर्व वेदों में विस्तृत है वो भी मैं ही हूँ। शब्द के जो शब्द उत्पन्न होता है आकाश का जो शब्द गुण है ये भी मैं ही हूँ। और इसमें पौरुषम निशु ये अंतिम शब्द है, पौरुषम निशु ये अंतिम शब्द है, ये भी बहुत सोचने वाला शब्द है, ये भी बहुत विचार करने वाला शब्द है। पौरुषम निशु पुरुषाकार, पौरुषम निशु हर आदमी में एक पुरुषाकार रहता है, जो परम वैष्णव है उसका अंदर में पुरुषाकार जो है, उसका अभिमान नहीं है, उसका तो अभिमान नहीं है। पुरुषाकार मतलब अपना अंदर में जो प्रभाव है उसका एप्लीकेशन करके जो चीज प्राप्त करना चाहे उसको हासिल करने में जो ताकत लगता है उसको पौरुष। हमने प्रवचन किया, हमने दिखा दिया, हमने किताब लिखा, हमने ये सब कर दिया फलाना, ये जो है पौरुष है। लेकिन ये लोगों का भावना आगे नहीं चलता, भावना जो आगे नहीं चलती है कि वो सोचता नहीं कि ये जो पौरुषम निशु मानव में जो पौरुष है, पौरुषाकार है, जिसके द्वारा हासिल करता है सब चीज, ये ताकत जो है इसका अंदर में भगवान बैठा हुआ है, समझा। ये भगवान अगर सहायता करे कब क्या करे कोई ठीक नहीं है, हैं? अदृष्टवादी जो तकदीर में जो है होगा ऐसा करके छोड़ देता है सब, आत्मशक्ति में अविश्वासी विश्वास नहीं है, अपना अंदर में क्या ताकत है ये पता चलता है जब गुरु विष्णु का कृपा होता है
और तमाम तत्वों को पता चलता है तो समय आता है महाराज क्या कुछ नहीं संभव है। जीव तत्व में बता रहा था हो सके कि वो चित पार्टिकल है, जीव तो चित पार्टिकल है, ये तो सच्चा है। चित पार्टिकल इसमें तो कोई संशय है नहीं। बालग्रस भागस्य सतभागस्य सतदा कल्पितस्य च, लेकिन ये चित पार्टिकल कुछ नहीं कर सकता है, क्या कुछ नहीं कर सकता। जैसे अग्नि का स्फुलिंग है, चिरिंगा आंख से चिरिंगा निकलता है, स्फुलंग स्फुलिंग अग्नि स्फुलिंग, ये अग्नि स्फुलिंग तो पावर बहुत कम है, लेकिन अगर ये चिरिंगा अग्नि स्फुलिंग जो है वो अगर कोई इन्फ्लेमेबल ऑब्जेक्ट के साथ आ गया टच में तो तांडव मचा के रख देगा, तांडव मचा के रख देगा। छोटा सा एक आंख का स्फुलिंग है, इसके लिए इतना बड़ा पेट्रोल टैंक में फायर लग गया डलहौसी में, वो आजू बाजू में जितना सारे बिल्डिंग है बड़ा बड़ा सारे एकदम जल गया, असंभव है। तो चिरिंगा है वो तो आंख का जो ये है स्पार्क है, फिर भी अगर इन्फ्लेमेबल ऑब्जेक्ट के साथ टच हो गया कुछ भी कर सकता है। इन्फ्लेमेबल ऑब्जेक्ट में जीवात्मा तो बहुत कमजोर है, इतना वीक है पल भर में पतन भी हो सकता है। लेकिन अगर हर वक्त पल पल में साधु गुरु वैष्णव का साथ रहे, सेवा का भावना लेकर रहे, तो इसका अंदर में जो आंख का जो चिरिंगा है स्पार्क है वो इन्फ्लेमेबल ऑब्जेक्ट मतलब गुरु वैष्णव का जो सेवा का भावना इसका साथ टच हो गया तो आगे चल के ये तमाम दुनिया को मार्ग दिखा सकता है, तमाम दुनिया को रास्ता दिखा सकता है, तमाम दुनिया के प्रेम की बार ला सकता है, क्या कुछ नहीं कर सकता, संभव है। तो ये जो है तमाम जो शक्ति है हमारा अंदर में, जो ये जो अभिमान है ये अभिमान को तोड़ फोड़ के फेंकना चाहिए। ये श्लोक में एक विशेष है भगवान का, ये बात बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पौरुषम निशु ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, इसको लेके चर्चा करना चाहिए। मनुष्यों में मैं पौरुष हूं, शायद आपको याद है जब हम चर्चा किया था देवता लोगों में हल्ला मच गया कि इतना पावरफुल है देवता लोग, खुद सोच रहे इतना अभिमान है, जबकि भगवान कृपा करके उसको जय दिया है। विजयलक्ष्मी देवता लोगों को जो विजयलक्ष्मी का प्राप्त हुआ है, प्राप्त हुई है, ये तो भगवान का कृपा, लेकिन वो अभी सोच रहे हैं कि माया में मोहित होकर सोच रहे हैं कि अरे हम लोग ये ताकतवर है। बाद में ब्रह्म वस्तु जाके स्वर्ग द्वार में ऐसा करके बैठ गया, तमाम दूरियां है तो क्या चीज है ये कोई समझ नहीं पाए। इंद्र भगवान बोले ये स्वर्ग में कौन सी आफत आया, ये स्वर्ग राज्य है इसमें कोई आफत आना मुश्किल, कैसे आ गया, कौन है ये। बोले ये तो पता करके आओ, वरुण देवता को बोला, हैरान हो के वापस आए, वायु देवता को भेजा वो भी वापस है, एक तिनका को रख दिया। आप बोले आप कौन है, ब्रह्मोस आप कौन है पहले बताओ। अरे हमको नहीं जानते, तूने पूरा दुनिया भर का आदमी, अरे आप कौन है बताओ तो। बोला हम वायु देवता है। तो क्या है, बोला हम कुछ भी कर सकता है उड़ा, अच्छा कुछ भी उड़ा दे पूरा दुनिया को, अच्छा एक तिनका को उड़ा कर दिखाओ। एक तिनका धर दिया ठाकुर जी, और तिनका को उड़ाना तो दूर की बात, हैरान होके वापस चला गया शर्म के मारे। इंद्रों को खबर दिया, कुछ समझ में नहीं आया कौन है, जल देवता आया तो ऐसे ही हालत है। अरे आप कौन है बताओ। अरे हम तो जल देवता है, इतना पावरफुल है। अच्छा वरुण देव बहुत पावरफुल है वाकई, वरुण देव बहुत पावरफुल वाकई है, लेकिन
हर हालत में पराजय है। पानी के द्वारा ये तिनका को बहाने का कोशिश की, कुछ नहीं हो सका। अग्निदेव आए, बोले कौन है आप? अरे आप कौन है बताओ? अरे हम अग्निदेव है। चला गया तो क्या है आपका पावर क्या? बोले सामान दुनिया को जला के रख दे। अच्छा ये तिनका को जला के दिखाओ। एक तिनका को जला नहीं सके, शरम कुमारी वापस गए। इंद्र खुद वापस आया। अरे इंद्र खुद आया, अरे हम चले, हम देख रहे हैं कैसा चीज है, किसी को समझ में नहीं आया, इन्फॉर्मेशन नहीं प्राप्त हो रहा है। जब इंद्र आए तो ये ब्रह्म वस्तु भग गया, बैनिश हो गया। और ऊपर में दिखाई पड़ा ज्ञान शक्ति उमा देवी, उमा हंस रही है, उमा हंस रही है। इंद्र देखा, अरे देवी आप हैं? हाँ। अरे यहाँ कौन सी बूंद, हमारा कुछ पता नहीं चला कौन। हाँ यही है ब्रह्म वस्तु जो आपको विजय लक्ष्मी को दिया है आपका गोदी में। अच्छा है ये ब्रह्म वस्तु, इसका ताकत पे आप ताकत, इसका ताकत से आप जय प्राप्त हुआ। आप सोच रहे हैं कि आप ही जय कर दिया। उमा ने हंस पड़ा, हंस पड़ी। उसका बाद उमा ने कह दी कि ये ब्रह्म वस्तु है। ये उदाहरण के द्वारा ये पता चलता है कि तमाम कोई भी व्यक्ति दुनिया से बहुत प्रतिष्ठा को प्राप्त करते हैं, बहुत बहुत लाभ या प्रतिष्ठा प्राप्त करता है, लेकिन वो जानते नहीं, प्रभुपाद का विचार समझते नहीं। हमारा जीवन जिंदगी जो कुछ भी प्रतिष्ठा है, लाभ पूजा प्रतिष्ठा, तमाम प्रतिष्ठा गुरु जी को दे दो, तुम्हारा लेने का कोई अधिकार नहीं। सर्वम गुरवे दत्वा दद्यात्, सब गुरु को दे दो। लब्धार्पणम, तमाम चीज गुरु जी को दे दो, तुम्हारा हक नहीं है कि एक वस्तु को लो। शास्त्र में एक कहावत है तो तमाम चीज दे दिया, दे देना चाहिए। तमाम जिंदगी में जो भी लाभ पूजा प्रतिष्ठा आया सब गुरु जी को दे दे, गुरु जी दे दिया, परम गुरु जी को हमारा, परम गुरु जी उसका गुरु, ऐसे पूरा प्रतिष्ठा का हकदार जो है बल्लभ जी महाराज। तमाम प्रतिष्ठा का लाभ पूजा प्रतिष्ठा हकदार जो है वो तो भगवान है, स्वयं बल्लभ जी महाराज। हमारा हमारा कौन सी ताकत है? सर्व यवीन, ऐसा अग्नि देवता भी आगे आके क्या किया, हैरान होके वापस चले गया, वापस चला गया। सर्व जबीन तन्न ससाक दग्धुम तद्वस्तु है, तन्न ससाक दग्धुम, तमाम ताकत लगा के भी जला नहीं सके एक तिनका को। सब कुछ भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली भगवान के द्वारा ही हो रहा है। महाभारत में भी कुरुक्षेत्र युद्ध में भगवान श्री कृष्ण का, भगवान श्री कृष्ण का शक्ति से अर्जुन इतना लड़ाई किया, भगवान खुल्ला खुल्ला बोल भी दिया है अर्जुन निमित्त मात्र भव सब साचिन, तुम एक इंस्ट्रूमेंट का पार्ट प्ले करो। भगवान ने कह दिए पूरा जो करना है तो हम करके रखा है, करेगा करते रहे वो तो हमारा बात है, तुम इंस्ट्रूमेंट बन जाओ। निमित्त मात्रम भव सब साचिन, फिर भी अर्जुन को समझ में नहीं आया। जब कुरुक्षेत्र युद्ध समाप्त हो गया, बहुत देर बाद भगवान चल बसे गोलोक धाम को चले गए। उसका बाद भगवान का ही अरेंजमेंट है, ये अर्जुन जो इतना ताकतवर है, ये अर्जुन जो है ये नीचा जात जो है कोल व्हील सांवता ट्राइबल्स के सामने पराजित होके वापस है, कुछ पावर नहीं है। खुद भी जब वापस आए अर्जुन जाने के बाद, जब जब इंद्रप्रस्थ में वापस आया, युधिष्ठिर महाराज ने प्रश्न करते रहे क्यों रो क्यों रहे हो, क्या कारण है?
फूट फूट के रो रहा। अंतिम में कह दिया जे मैं रो रहा हूं, हे राजन, वंचित अहम, वंचित अहम, हम वंचित है, वंचित अहम हरिना बंधु रूपिना, बंधु रूपी हम, बंधु रूपी हरि से अभी दूर हो गया, वंचित है, बंधु रूपी हरि मेरे को वंचन करके, वंचना करके चले गए। बहुत प्रश्न किया जिसे, क्यों रो रहे हो, क्या कारण है, बताओ तो सही। और ट्राइबल स्कोल भील सांवताल जो इन लोगों के सामने, ये अर्जुन जिसका अंदर में महाबाहो इतना पावर है, वो पराजित होके वापस आ गया। महिषी हरण महाप्रभु जी में, महाप्रभु ने भी इस बात को उठाया सनातन के सामने, सनातन ये जो महिषी हरण है, कृष्ण अंतर्धन है, महिषी हरण है, ये सारे ये महामाया का काम है, कुछ नहीं है। ये तमाम जड़ दुनिया को टू मेक फुल ऑफ दिस मटेरियल वर्ल्ड, ये जड़ दुनिया को बोका बनाने के लिए ऐसा व्यवस्था है, कुछ नहीं। महाप्रभु जी ने खुद बताया सनातन, ये जो महिषी हरण है, ये जो कृष्ण अंतोध्यान सब मायामय, ये सच्चा नहीं है। ये शरीर लेके भगवान अपना धाम को चले गए, रथ आया लिखा है भगवान में, रथ में सवार हुए भगवान, पूरा रथ धीरे धीरे ऊपर चल रहा है, 14 भवन का आदमी पुष्पांजलि दे रहा है, भगवान अपना धाम को चले गए। फिर भी देखो दुनिया में कितना गलत फहमी है, अरे भगवान मारा गया, भगवान को तीर लगा, भगवान ने मर गया, अपना पाप का प्रायश्चित किया, भगवान का पर पाप है। देखो कितना गाधा है, है? ये जो है भगवान का पावर से अर्जुन खोद खोद कह रहे हैं युधिष्ठिर महाराज के सामने, राजन वही अर्जुन है, वही अर्जुन है, वही गांडीव है, एक ही गांडीव है, वही अर्जुन है, वही सब कुछ है, वही रथ है, लेकिन वो पावर अब नहीं रहा। जब भगवान ने कुरुक्षेत्र युद्ध में कितना बार कह दिया कि देखो तुम करो, मैं हूं, सारे मैं पीछे, मैं हूं, निमित्त मात्र भव सब साचिन। तो ये तात्पर्य ये है, जिसका अंदर में जितना भी कैपेसिटी है, पावर है, कुछ भी है, तमाम ये पावर को इफेक्टिव अवस्था में प्रतिस्थापित करना तो भगवान का ही काम है। हमने देखा महाराज, एक ही प्लेयर है, वर्ल्ड फेमस है, द रिचेस्ट प्लेयर इन द वर्ल्ड है, ये भगवान का पावर हुआ तो कुछ करके दिखा दिया बहुत कुछ। अरे बाप रे बाप, विद्युत का मापी, और वही है जब काल समय भगवान का कृपा दक्षिणा नहीं दी तो वो पेनल्टी भी मिस किया। ये हो सकता है, ये कोई असंभव बात नहीं है। आदमी अपना पौरुष का पौरुषाकार का ऊपर भरोसा रखते हैं, ज्यादातर के ये असुर वाले जो है, असुर लोग जो है, इसका स्वभाव ये है, अरे देख लेंगे, कर लेंगे, अरे दिखा देंगे। ये असुर लोगों का, राक्षस और असुर लोगों का अंदर में ये भाव ज्यादातर है, ये दिखाना चाहता है। जिसका अंदर में राक्षस भाव रही, असुर भाव नहीं है, कभी भी ऐसा चैलेंज नहीं ठोकते हैं, कभी भी वैष्णव लोग कभी चैलेंज नहीं ठोकते हैं, ना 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 ऐसा नहीं। हाँ, ऐसा भगवान का कृपा के बारे में चैलेंज ठोके, चलो भगवान है तो हम चैलेंज करके कह सकता है, ऐसा अलग बात है। कोई सिद्धांतों को जोरजबस्त बोल दिया, लेकिन अपना अहंकार का ऊपर भरोसा करके जो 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 अनाउंस करना है। भगवान ने अर्जुन को बोला, अर्जुन तुम बता दो कि भगवान का जो है बातें जो है, क्योंकि हम अगर वादा करें तो हमारा वादा कभी कभी तोड़ सकता है,
प्रबल प्रेम अगर आ गया तो हमारा तोड़फोड़ हो सकता है, इसीलिए तुम प्रतिज्ञा करके तुम प्रतिज्ञा करके कर दो कि भगवान का भक्तों नाश नहीं होता, प्रतिज्ञाने ही ये जो श्लोक है इसमें मेरा भक्तो। अरे ठाकुर तुम कह दो, वन नहीं हम कह देते हैं, अभी कभी कभी मेरा तोड़फोड़ भी हो जाता बात है, मैं तो स्वतंत्र हूं प्रेम के पाले में पड़कर बहुत कुछ कर सकता मैं। तो पौरुषम निशु ये जो भाव है इसका अंदर में हमारा किसी का अंदर में ये अगर ये अहंकार भाव है, सब सारे मैं कर दिया, सारे पैसा हम दिया, हम किया है कर्तापन, ये कर्तापन का विनाश तभी हो सकता है, ये कर्तापन का जो विनाश है ये तभी हो सकता है जो ये बात इस श्लोक समझ में आए। पौरुषम निशु मैं ही हूं, पौरुषम निशु ऐसा करके अपना अहंकार को मिनिमाइज करना, अपना अहंकार को नील कर दे, पूरा जीरो कर दे तो संभव है नहीं, अगर संभव है तो अच्छा है। तो इसमें ये जो शब्द है पौरुषम निशु ये समझने का अनुभव करने का बाद किसी का अंदर में कभी अभिमान का पैदा होना संभव नहीं। ऐसे बहुत बार देखा गया, बहुत बार प्रयास प्रचेष्टा किया लेकिन सिद्धि लाभ नहीं हो पाया, हुआ नहीं, बहुत बार सौ सौ बार चेष्टा हुआ नहीं कुछ है। भगवान का इच्छा का देखो पौरुषम निशु, भगवान जरासंधर का अंदर में इतना शक्ति भर दी, ये 17 टाइम्स 17 बार आया, पूरा अक्षयनी सेना हजारों हजारों अक्षयनी सेना लेके तोड़फोड़ करने के लिए मथुरा का उस पार, जमुना का उस पार लोहोबन, लोहाबन जो है लोहाबन लोहोबन लोहांगो ऋषि क्या भजन करते थे, वहां वहां जमायत हो गया और कृष्ण और बलराम बलराम को कह दिया बड़े भैया देखो उसको मारना नहीं है। अरे क्यों नहीं मारे, हम मार के डाक देंगे चटनी बना देंगे दो। बलदाव जी महाराज कह दिए क्या मार के, नहीं मारना नहीं उसको। अरे क्यों, बोले मारे तो दोबारा आएगा नहीं ना, हम इधर बैठे बैठे काम हासिल करेंगे, दुनिया में कौन कहाँ जाएगा, कितना परिश्रम है यहाँ बैठे बैठे, वो इधर पराजित होके चले जाएगा फिर आएगा फिर पराजित फिर आएगा फिर जाएगा, जितना सारे दुनिया में पावर है आदमी सब जवन है सब है वो सब ताकत लगा के आएगा हैं, उसका अंदर में हौसला ठाकुर जी बढ़ा रहा है, अजा जा जा लेके आए देख लेंगे फिर काल आएंगे, और जितना बार आया 17 बार आया फिर 17 बार पराजित होके चला गया, 18 बार भगवान इच्छा करके पराजित हुआ, भगवान पराजित न था भगवान भागे वहां से। पूरा मथुरा को द्वारका में लाके रख दिया, प्रतिस्थापित वैकेंट कर दिया पूरा, अब तू आक्रमण कर कुछ भी कर ले हैं, भगवान का लीला है। तो ये जो 17 बार पराजित होने के बाद भी हौसला हरे नहीं, कितना पावर है देखो इसका अंदर में, जो ये जो ये जो पावर आया कहाँ से आया, भगवान ने दिया चल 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 काल आएंगे फिर, फिर आया 2-7 दिन बाद फिर आया, 17 बार पराजित होके गया, हजारों हजारों करोड़ों करोड़ों सैन्यों का नाश हुआ, असुर विनाश भगवान बैठे बैठे करते रहे, 18 बार देखा तो हो ही गया, क्या क्या दरकार है हम भागे। और ये जो जरासंध है इतना अकलमंदी है बुद्धि खराब है, बोले भागे कायर है भाग रहा है कृष्ण बलराम, अरे हिम्मत है तो सामने खड़ा हो जा, भगवान भागे हंसते हुए। वो क्यों नाश करना है ना, कल जवन मुचुकुंद के द्वारा पोर्शन पर्वत में मुचुकुंद के द्वारा ये जो सारा जो जवन कुल जवन है जवन सैन्य वाहिनी उसको नाश करना है, भगवान छलांग लगा के चले गए चलो। तो तमाम जो है ये जो अंदर में करने का ये जो पौरुष है
सारे भगवान से ही आ रहा है, कोई माने ना माने वो तो, कोई माने अगर नहीं माने तो उसका ऊपर है। देखो सौ सौ बार ताकत लगा भी होता नहीं, फिर सौ सौ बार करने का बाद फिर दोबारा भगवान का है, और देखो हो गया। तो आदमी का पौरुष नहीं चाहिए ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, शास्त्रों में कहावत है जे भगवान का तरफ से कृपा, भक्तों का तरफ से शुद्ध पौरुष, अर्थात ये समझ के रहना कि भगवान ही है कर रहा है कि मैं इंस्ट्रूमेंट हूं, और भगवान का तरफ से कृपा, दोनों का मिलन हो जाए तो कार्य सिद्धि हो जाए। जैसे यशोदा मैया कितना ताकत लगाई एकदम रस्सी बांध के गोपाल को रख देंगे एकदम बंद के, लेकिन संभव नहीं होती, जितना रस्सी को जोड़ रहे उतना ही दो अंगली कम है। हैरान होके एकदम पसीना पसीना हो गई, अंतिम में भगवान का कृपा भाई, भगवान सोले मैया का इतना कष्ट हो रही, चलो ठीक है आप करो, बंधन में आ गए ठाकुर जी। बंधन में आने का साथ साथ यशोदा माँ का जो एफर्ट है, चेष्टा है, प्रयास प्रचेष्टा, वो अभी कामयाबी मिली, कामयाबी आभा में बहुत प्राय प्रचेष्टा प्रयास प्रचेष्टे किए, तमाम घर का जितना दर रस्सी है बांध के इकट्ठा करके भी दो अंगली कम हो रहा है। टीकाकारों ने बताया कि दोनों तरफ से एक जीवों का तरफ से प्रयास प्रचेष्टा, वो भी अभिमान लेके नहीं, निराभिमान ये समझ के कि सबका अंदर में जो पौरुष है ये भगवान ही है और कोई नहीं है, और जीवों का तरफ से प्रयास प्रचेष्टा, निष्कपट प्रयास प्रचेष्टा, भगवान का तरफ से कृपा, दोनों का मिलन हो जाए तो कामयाबी मिलेगी। पौरुषम निशु, ये शब्दों का थोड़ा व्याख्या हो पाया, सोच समझ के रखना, कभी भी अभिमान ना आए किसी चीज का, किसी बात पर अभिमान ना आए, कुछ हमारा नहीं। उस दिन बता रहा था ना, जन्म होने के समय में कुछ लेके नहीं आया और जाने का टाइम में कुछ लेके नहीं जाएंगे, जो कुछ भी इकट्ठा किया, कचड़ा धन संपत्ति कचड़ा जितना सारे सारे जगत में, ये जगत से ही इकट्ठा किया, जाने का समय में ये जगत में वापस देके जाना पड़ेगा, मुट्ठी बांध में बांध के आए जगत में, मुट्ठी बांध के आए जगत में हाथ पसारे जाएगा, क्या लेकर तू आया जगत में, क्या लेकर तू जाएगा, ये गीता का जिस्ट है। अगले श्लोक में चलो और एक श्लोक भी बता दे, अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि देखो पुण्य गंधो पृथिव्याम च तेजस तेजस्यास्मि विभावसौ, समझा, पृथिव्याम माने पृथ्वी का जो पुण्य गंध पवित्र गंध है ये मैं हूं, विभावसौ मन अग्नि हुतासन विभावसो अग्नि है, सब अग्नि का पर्यायवाचिक शब्द है, सिनोनिम पुण्य गंध पृथिव्याम च तेजस्मि विभावसो जीवनम सर्वभूतेषु तपस्यास्मि तपस्वीषु, पृथ्वी का जो पुण्य गंध है वे मैं हूं, च और अग्नि का जो तेज है ये भी मैं हूं, तेजस्वास्मि विभावसो, हर घट घट में जो प्राण है बसे हुए हैं ये जीवन सर्वभूतेषु ये भी मैं हूं, और तपस्यास्मि तपस्वीषु, जो लोग तप करता है तपस्या करता है ये तपस्या की भी मूल में मैं हूं,
तपस्या जो लोग कर रहे हैं, तपस्वी गणों में जो तप तपस्या मैं हूं और अभिमान रहित पवित्र तपस्या तपस्या करे तो भगवान, और उग्र तपस्या करे, इसलिए तपस्विशु तपस्वी गणों में तप जो है मैं हूं, तप स्वरूप मैं हूं। अर्जुन मैं क्या कुछ नहीं है, भगवान सब कुछ है। अंतिम में भगवान कह दिए कि देखो बीजं मांग सर्वभूत भूतानां विद्धि पार्थ सनातना, सर्वभूत का सर्वभूत का अंदर में बीज, आई मीन द रूट कॉज, बीजं मांग सर्वभूतानां विद्धि पार्थ सनातनम, सनातन ये मूल कारण है। और बुद्धिमानों में बुद्धि बुद्धिर बुद्धिमताम अस्मी, हम सोचते कि हम बड़ा इंटेलिजेंट है, हम सोचते रहते हैं, अरे बुद्धि में भगवान ने बुद्धि बुद्धिर बुद्धिमताम अस्मी। और भागवत जी महापुराण में भगवान उद्धव जी महाराज जी को कह दी, देखो ये जो एषा बुद्धिमताम बुद्धि मनीषा च मनीषीनाम जस सत्यम अनृते नेह मर्ते न अपनते अमृतम, बुद्धिमानों में वो पक्का बुद्धिमान है, मनीषियों में वो मनीषा उसका पक्का है जो दो दिन का जिंदगी पकड़कर ये समझ ले कि दो दिन का जिंदगी में अमृत प्राप्त करना जरूरी है, अनित्य संसार इसमें क्या करें हम, दो दिन का जिंदगी, अभी पिताजी चला गया, अभी ये माताजी चला गया, भाई बंधु चला गया, ये तो दुनिया है जिसका कोई ठिकाना ही नहीं है, कब कुछ हो जाए। खुरस धारा निस्तया दुर्गम पतस्तत कवय वदंती, ऐसा बता रहा था कल अंग्रेजी कथा में, जो भी है भगवान कह रहे हैं कि देखो बुद्धिर बुद्धिमताम अस्मी तेयः तेजस्वी नाम अहम, बुद्धिमानों में मैं बुद्धिमानों में मैं बुद्धि बुद्धि हूं, और तेजस्वी गणों में जो तेज है, जैसे पुरुरवा का अंदर में तेज है, हैं पुरुरवा बाद में समझ नहीं पाया और उर्वशी का चक्कर में गिर गया, समझ नहीं पाया कि कहां से इतना ताकत है ना, पुरुरवा का पावर सोचो, नहुष राजा का पावर सोचो, अरे भगवान ने पावर दे दिया और वो सोचा कि मेरा पावर, वो स्वर्ग में गया, स्वर्ग में जा पे भले देवता लोगों को सहायता, क्योंकि सहायता करने के लिए, क्योंकि इंद्र भग गया ना, इंद्र भग गया, इंद्र नहीं है, इंद्र का पोस्ट में वो आया, वो आके सोचा कि मैं इंद्र हूं, अजब मैं इंद्र हूं, इंद्राणी बीबी मेरी, अरे ये कभी हो सकता क्या, स्वती सावित्री हैं, सची देवी हैं, ये तुम्हारा ये अच्छी ची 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 नहीं, ये हमारा ही है। सची देवी को तंग की, सची देवी कहते तो बड़ा हैरान की बात है, कैसा है, ऋषि मुनियों के पास जाके शिकायत किया, जैसे ऐसा कर रहा है, बोले पागलपंती है, पागलपंती है, जिसका पास पावर आ जाए ना, पैसा आ जाए, ताकत आ जाए, वह ऐसा ही पागलपंती शुरू कर देता, भूतो पिशाची पायली जथा मति छन्न है, पिशाची पायली जथा मति छन्न है, मायावद जीवे रह से हो, काल भिकारी का लड़की लड़का, अब जेब पावर में आया वह तमाम दुनिया को लात लगाना शुरू कर दिया, अरे कुछ भी करे, वो सोचा कि मैं रावण हूं, ऐसा ही है, सिंहासन में जो जाए वो सभी रावण हो जाता, सभी, दिमाग ठंडा देखा नहीं मैंने किसी का आज तक, है दो चार मिला है, बामन जी महाराज आदे दो चार मिला है, और तो बाकी तो कुछ नहीं मिला, बाकी फांका सब एम्प्टी वेसल। तो ऐसा है ये जो सची देवी को, सची देवी शिकायत की
और ऋषि मुनियों ने बोले ठीक है आप घबराओ मत, अरे घबराने वाला बात है, घबराए कैसे नहीं। बोले एक काम करो, उसको बोलो हाँ आपको भजन करेंगे स्वामी का माफिक पति का माफिक, लेकिन आपको आना पड़ेगा दोला में चढ़ के प्लैंक्विन, और दोला का बाहक ऋषि मुनि। बोले वो कौन सी बात है, ठीक है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कौन सी बड़ा बात है। बोले ठीक है, ऋषि मुनि ऑर्डर दिया है आ जाओ मेरा दोला को लेके आ गए चलो सच्ची के सामने। और ठीक है महाराज आपका आज्ञा है, जो आज्ञा जो आज्ञा महाराज। और पलकी में बैठा और ऊपर से छोड़ी लेके, छोड़ी मैंने एक एक बेत लेके बैठा हुआ और पलकी चल रहा है। अब मुनि ऋषियों का तो हल्का फुल्का शरीर है, वो उपवास में रहते हैं, कहाँ से इतना है, तो असुर तो है नहीं। अब बोले पालकी चल रहा है होले होले, ए जल्दी चलो सर्पो सर्पो सर्पो, माने जल्दी चलो सर्पो, ए सर्पो, बार बार सर्पो सर्पो कर रहे हैं। और अपना डायना चरण जो लटक रहा है नीचे, अगस्त मुनि का शरीर में लग रहा है, होश उसका होश नहीं है, पागल होश नहीं है कि ऋषि है। अरे हम तो अर्जुन का, हम तो इंद्रों का पोस्ट में बैठा हुआ, चलो ठीक है। डायना चरण लटक रहा है और ऋषि का मस्तक में चरण में इतना डर भी नहीं है, देखो कितना बात कितना पागलपंती। और सर्पो सर्पो बोलते बोलते ऋषि मुनियों ने गुस्से में आकर दत्तनि तेरी तो जो सर्पो बन जा, सांप बन जा, सांप हो गया, अब पैथन हो गया, अजगर सांप हो गया महाराज, अजगर सांप हो गया एकदम भूमि में पतन। जो ऐसा ही तो मेरा गुरुजी कहते थे मजाक उड़ा के, बाबा हवाई बाजी खूब जल्दी ओढ़े, हवाई बाजी मतलब काली पूजा का टाइम में ना है जो बाजी है ना पटका, वो सा ऊपर चला जाता फट, गुरुजी कहते थे जो सर उठ जाता है ना चुपचाप बैठे रहो, हैं चुपचाप बैठे रहो देखते रहो, जो सर करके ऊपर उठना चाहता है ना वो गिरेगा ही गिरेगा, इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है। हवाई बाजी बाबा बहुत जल्दी हो रहे और गिर भी जाता है, उड़ने दो पागलपंती करने दो, कहां तक जाए कहां तक जाए जाने दो, हैं। नायम आत्मा प्रवचने न लभ्यो न मेधया बहु न बहुना सूते न जमे वैशो वृणुते तेन लभ्यो तस्सैषो आत्मा विवृणते तनु साम वांछ कल्पतरुष्य के पास सिंधु भवच पतितानं पावने भवष्णभ्यो नमः।